बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, ये CD70 बाइक का गियर गुच्छा है। इसमें एक छोटा सा मसला है, ये इसलिए हम इसका ये गियर चेंज कर रहे हैं। इसमें मसला ये है कि इसका एक गियर टेढ़ा हो गया है। वैसे तो गियर क्रैक हो जाते हैं या दागी हो जाते हैं, इसका एक गियर टेढ़ा हो गया है। टेढ़े होने की वजह यह है कि जब मोटरसाइकिल चल रहा था तो मोटरसाइकिल चलते चलते इसका चैन उतरा है, उस वजह से ये देखें ये गियर टेढ़ा हो गया। तो अगर कभी भी आपके साथ इस तरह का मसला हो, गियर टेढ़ा हो जाए या दागी हो जाए, तो कोशिश किया करें कि आप इसमें गियर गुच्छा नया इंस्टॉल कर दें। ये क्राउन कंपनी का मेरे पास गियर गुच्छा है, ठीक है, मुकम्मल। तो कस्टमर की डिमांड के मुताबिक हम इसमें नया गियर गुच्छा इंस्टॉल करेंगे। ये क्वालिटी वाइज बहुत ही ज़बरदस्त होता है, इसकी परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त है। हम पहले भी इस्तेमाल करते रहे हैं। ISH कंपनी का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्योंकि हमने ये आजमाया हुआ है, ये इसकी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त होती है। ये देखें, इस तरह कुछ इसकी पैकिंग होती है। तो इसके ऊपर अभी जो नए गियर गुच्छे आ रहे हैं उसके ऊपर मैन्युफैक्चरिंग डेट भी लिखी हुई होती है कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग कब हुई। तो आप भी कोशिश करें कि इस तरह का मसला हो तो गियर गुच्छा तब्दील कर दें, वो ज़्यादा बेस्ट होता है। अदरवाइज़ आप इसकी एक एक गरारी भी इस तरह की आपको मिल जाती है, जो गियर डैमेज हो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ, तो आप एक एक गरारी भी उसकी लेके वो इंस्टॉल कर सकते हैं। एक गियर की 2 गरारियाँ होती हैं, तो आपने अगर एक गियर की गरारी तब्दील करनी है तो उसकी एक गियर की 2 गरारियाँ मिलेंगी आपको। तो वो भी अलग-अलग से मिल जाती हैं इजीली बाज़ार से, तो आप वो भी चेंज कर सकते हैं। लेकिन हाईली रिकमेंडेड यही होता है कि आप मुकम्मल गियर गुच्छा तब्दील कर दें, उससे आपकी बाइक की परफॉर्मेंस बेस्ट रहेगी। मुकम्मल गियर गुच्छे में 2 शाफ्टें होती हैं। एक शाफ्ट का नाम मैन होता है, मैन शाफ्ट, और दूसरी का काउंटर शाफ्ट, और उस पर 4-4 गरारियाँ लगी हुई होती हैं। तो इसके अंदर थोड़ा सा कचरा था, वो मैंने निकाला। और इंजन के टापे के अंदर 6203 नंबर के 2 अदद बैरंग लगे हुए होते हैं, 6203 नंबर के। तो वो उनको भी लाजमी चेक किया करें। अगर वो डैमेज है तो आप वो बैरंग भी तब्दील कर दें, क्योंकि इंजन अगर जब आप कंप्लीट बना लेंगे, अगर बैरंग डैमेज हुआ तो उसकी आवाज़ आती रहेगी। तो बैरंग आप लाजमी चेक करें। 2 पिन बैरंग होते हैं, जहाँ पे यहाँ मैं शाफ्ट लगा रहा हूँ, मैन शाफ्ट, इसके नीचे पिन बैरंग होता है। इस टापे में एक पिन बैरंग होगा और एक 6203 नंबर का, और जो इसके ऊपर हम टापा लगाएंगे उसके ऊपर उसके भी अंदर एक पिन बैरंग होगा और एक 6203 नंबर का बैरंग। तो उन बैरंगों को भी आपने लाजमी चेक करना है। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक लाजमी कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।